हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube चैनल क्रेजी एमजी ट्रिक्स में। मेरा नाम है मोहित गंगवार। आज हम लोग उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा जो परीक्षा हुई थी जूनियर असिस्टेंट यानी कि कनिष्ठ सहायक की 2019 में, उसकी टाइपिंग की डेट आ गई है। उसकी टाइपिंग की डेट है आपकी 23 जून से स्टार्ट होगी। तो टाइपिंग के एग्जाम में कौन कौन सी हमें दिक्कतें आती हैं, उसका नेचर कैसा है, उसमें किस प्रकार के फंड का इस्तेमाल किया जाएगा, उसमें मिनिमम स्पीड कितनी रिक्वायर्ड चाहिए, या वर्ड काउंट कैसे करते हैं कि आप कितने वर्ड टाइप करते हैं तो कितनी की प्रेस करते हैं तब आपका एक वर्ड काउंट होता है, या टाइपिंग का सॉफ्टवेयर कौन सा है कि आप घर बैठे इसके एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं, या फिर मिनिमम स्पीड एट होम यानी कि जब आप घर पे ही तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए आपको मिनिमम कितनी स्पीड चाहिए जिससे कि आपका एग्जाम हॉल में आसानी से परफॉर्मेंस सही हो पाए। और हाउ टू टैकल एग्जाम हॉल प्रेशर यानी कि एग्जाम हॉल में जितनी दिक्कतें आती हैं जैसे कि टाइपिंग का साउंड है या जो शोर शराबा होता है, उन सभी परेशानियों का या उन सभी दिक्कतों का सामना हमें कैसे करना है, इन सभी के बारे में आज हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो के अंत तक। शुरुआत करते हैं इसके नेचर से। तो इसका जो एग्जाम का जो नेचर है यानी कि इसकी जो प्रकृति है वो क्वालिफाइंग नेचर की है। मतलब इसका जो मार्क्स है वो आपके फाइनल सिलेक्शन में ऐड नहीं होंगे। जो आपके प्री में मार्क्स आए थे उन्हीं को ही मद्देनजर रखते हुए आपका जो फाइनल रिजल्ट है वो बनेगा। दूसरा पॉइंट है इसमें फंड कैसा रहेगा। तो आप जानते हैं कि इंग्लिश के लिए कोई भी फंड का इस्तेमाल नहीं है। जैसे आप की प्रेस करते हैं वैसे ही वहां पर लिखा जाएगा। जैसे कि आप एम प्रेस करते हैं तो एम लिखेगा, तो उसमें कोई फंड का इस्तेमाल नहीं होना है। लेकिन जो हिंदी है उसमें आपके दो फंड अलाउ है, कुर्तीदेव और एक मंगल। इन दो फंड का आप एग्जामिनर से कह सकते हैं, जो वहां पर इन्विजिलेटर होते हैं उनसे आप कह सकते हैं कि आप किस फंड का इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो कुर्तीदेव या मंगल जो भी आप सिलेक्ट करेंगे उसके अकॉर्डिंग आपको टाइपिंग देनी होगी। तीसरा पॉइंट आपको ध्यान रखना है, मिनिमम स्पीड कितनी चाहिए एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए। तो मिनिमम स्पीड चाहिए 30 वर्ड पर मिनट इंग्लिश के लिए और 25 वर्ड पर मिनट हिंदी के लिए। WPM का मतलब होता है वर्ड पर मिनट, ठीक है। तो ये दोनों स्पीड आपकी जब दोनों एग्जाम में अगर आती है, हिंदी टाइपिंग में भी और इंग्लिश टाइपिंग में भी, तभी आपको क्वालिफाई माना जाएगा। ये नहीं है कि आपने इंग्लिश में 40 की स्पीड ले आए हैं और हिंदी में आपकी 23-24 ही रह गई तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। ये आपको ध्यान रखना है। तीसरा पॉइंट आपको ध्यान रखना है वर्ड काउंट का, कि कितने वर्ड आप कितनी की प्रेस करते हैं तब आपका एक वर्ड माना जाएगा। तो ध्यान रखेंगे 5 की स्ट्रोक यानी कि 5 की अगर आप प्रेस करते हैं तो आपका वो एक वर्ड काउंट होता है। तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। अगला जो पॉइंट है वो है टाइपिंग सॉफ्टवेयर। तो अगर आप घर बैठे तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि कोरोना समय में जितने भी इंस्टीट्यूशन है वो सभी बंद हैं, तो इंडिया टाइपिंग, JR टाइपिंग और सोनमा टाइपिंग, इस तरीके से बहुत सारे टाइपिंग सॉफ्टवेयर हैं जिससे इनकी मदद से आप आसानी से एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। इंडिया टाइपिंग ये बहुत ही अच्छा सॉफ्टवेयर है और ये वेबसाइट है इंडिया टाइपिंग। आप गूगल पे सर्च करिएगा इंडिया टाइपिंग और वहां पर बहुत सारे आपके ऑप्शन मिल जाएंगे। हिंदी के लिए अलग से जैसे मंगल, कुर्तीदेव दोनों फंड आपको मिल जाएंगे, इंग्लिश में भी आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा इसमें बहुत सारी जो एक्सरसाइज है वो दी हुई है। इन एक्सरसाइज को आप करिए। और इंडिया टाइपिंग का जो एडवांस वर्जन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें अगर इंडिया टाइपिंग के एडवांस वर्जन में अगर आप स्पीड ले आते हैं लगभग 30-32 अगर ले आते हैं, इसका एडवांस जो टाइपिंग होती है इंग्लिश की या हिंदी की, तो निश्चित तौर पर आपको एग्जाम में कोई दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। ऐसे JR टाइपिंग इसका सॉफ्टवेयर आता है, आप इससे भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। ऐसे ही सोनमा टाइपिंग, इस तरीके से तमाम कई सारे सॉफ्टवेयर और वेबसाइट्स हैं जिनसे आप अपनी प्रैक्टिस जारी रख सकते हैं। तो इन सभी पर आप प्रैक्टिस कीजिए और जब भी एग्जाम में समय है 15-20 दिन का, तो तब तक आपकी अच्छी खासी स्पीड बन जाएगी अगर आप पहले से तैयारी करते रहे हैं तो। नेक्स्ट पॉइंट हमारा है मिनिमम स्पीड एट होम, यानी कि अगर हम घर बैठे तैयारी कर रहे हैं तो हमें कितनी मिनिमम स्पीड चाहिए जिससे कि हमें एग्जाम हॉल में दिक्कत ना हो। तो मैं खुद ही 2016 वाला जूनियर असिस्टेंट दे चुका हूं, तो मैं अपने अनुभव से बता रहा हूं कि अगर आपकी +10 मिनिमम स्पीड रिक्वायर्ड जो है, जैसे कि आपकी 25 वर्ड पर मिनट हिंदी में चाहिए और 30 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में चाहिए एग्जाम हॉल में, लेकिन आप घर पे अगर तैयारी कर रहे हैं तब आपको +10 इन दोनों में ऐड कर लेना है। अगर उतनी स्पीड आपकी घर पे आ रही है तो निश्चित तौर पर आपका सिलेक्शन श्योर है। जैसे अगर आपकी 30 वर्ड पर मिनट आपकी स्पीड इंग्लिश में है तो घर पे यानी कि जब आप खुद से अपने लैपटॉप या PC या किसी कोचिंग में
कर रहे हैं तो आपकी 40 की स्पीड इंग्लिश में आनी चाहिए, अगर आपको निश्चिंत रहना है, अगर आपका निकलना ही है तो ऐसे ही हिंदी में आपकी 25 वर्ड पर मिनट है, तो अगर आप घर पे तैयारी कर रहे हैं तो आपकी 35 की स्पीड आनी ही चाहिए, तभी आप अपने आप को सेफ मान सकते हैं। इसका एक रीजन है क्योंकि एग्जाम हॉल में बहुत सारी दिक्कतें आती हैं, टाइपिंग का साउंड है, एग्जाम का प्रेशर अलग होता है, तो इन सभी को ध्यान में रखते हुए जैसे ही आप टाइपिंग स्टार्ट करते हैं तो आपकी स्पीड शुरुआत में तो तेज रहती है, लेकिन धीरे धीरे जैसे आपके हाथ चलना शुरू होते हैं तो टाइपिंग स्पीड रिड्यूस होना शुरू हो जाती है, और उस प्रेशर में आप कई बार गलतियां कर देते हैं, और गलतियां करने के साथ साथ जब आप गलती करते हैं, बैक स्पेस बार बार यूज करते हैं, तो आपकी स्पीड भी घटने लगती है। तो इन सब चीजों का आपका ध्यान रखना है। तो अगर आप घर पे कर रहे हैं तो आपकी 40 इंग्लिश में आनी चाहिए और हिंदी में 35 आनी चाहिए। ये इतना अगर आप कर रहे हैं तो आप निश्चित तौर पर एग्जाम क्वालिफाई कर ले जाएंगे टाइपिंग का। अगला है हाउ टू टैकल एग्जाम हॉल प्रेशर, यानी कि एग्जाम हॉल में जो प्रेशर होता है, जो दबाव होता है एग्जाम का, उसको कैसे टैकल करना है। तो इसके लिए मैं आपको बता देता हूं, आप YouTube खोलिए, YouTube पर आप सर्च कीजिए कि कीबोर्ड साउंड। क्या सर्च करेंगे? कीबोर्ड साउंड। कीबोर्ड साउंड को आप सुनिए, अपने ईयरफोन लगाइए और तब टाइपिंग करिए, ठीक है। और इसमें बहुत सारे जो है जैसे CHSL का टाइपिंग साउंड है या कीबोर्ड साउंड, उसमें आप सर्च कर लीजिए। तो इस तरीके से आपको जो एग्जाम हॉल में जो साउंड क्रिएट होता है उसके अकॉर्डिंग आप टाइपिंग कीजिए, या गाना सुनते हुए टाइपिंग कीजिए, या किसी से बातें करते हुए टाइपिंग कीजिए, यानी कि उन सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए टाइपिंग कीजिए कि आप कितना डिस्टरबेंस क्रिएट कर सकते हैं और फिर भी आपको कोई दिक्कत नहीं हो। तो इन सब चीजों का आप ध्यान रखिए। तो इन सभी 7 पॉइंट्स पे मैंने आपको बता दिया है। अगर ये 7 पॉइंट आपके दिमाग में रहते हैं कोई दिक्कत नहीं होगी एग्जाम हॉल में। लेकिन अगर आप बिगिनर हैं, अभी स्टार्ट किए हैं, तो मेरी समझ से मैं बिल्कुल सही बोलता हूं, सफेद झूठ बिल्कुल नहीं बोलता हूं कि हाँ आप 10 दिन में टाइपिंग सीख सकते हैं या 15 दिन में सीख सकते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं होता है रियलिटी में। आपको टाइपिंग सीखने के लिए मिनिमम 1.5 से 2 महीना चाहिए ही चाहिए, अगर आप एग्जाम क्वालिफाई करना चाहते हैं। घर पे टाइपिंग स्पीड आना अलग चीज होती है, एग्जाम हॉल में टाइपिंग क्वालिफाई करना अलग मैटर होता है। तो ये सभी आप बिंदुओं को समझ गए होंगे। आशा करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ ये पूरा वीडियो शेयर कर दीजिए, जिससे कि जितने भी बच्चे टाइपिंग देने जा रहे हैं उन सभी को इससे लाभ हो। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ये जूनियर असिस्टेंट का एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होगा टाइपिंग के बाद, क्योंकि ये तो क्वालिफाइंग इन नेचर है। उसके बाद आपका मेरिट बनेगी जो आपके प्री हुआ है उसके एग्जाम के अकॉर्डिंग। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसके फाइनल कट ऑफ के बारे में चर्चा करेंगे और किस तरीके से मार्क्स इसमें और भी ऐड होते हैं, जो आपकी 12th की या ग्रेजुएशन के भी जो मार्क्स ऐड होते हैं उनके भी हम बात करेंगे। तो वो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।